अगर हम किसी बंदर का सिर हटा दे फिर उसमें दूसरे बंदर का सिर लगा दे, क्या बंदर जीवित हो पाएगा? चलो बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने बंदर को देखा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देखो 1970 में एक डॉक्टर ने एक बंदर का सिर हटा दिया और उसे दूसरे सिर से प्रत्यारोपित किया, सावधानी पूर्वक गर्दन की ऊतकों को दांता सिर से जोड़ते हुए। अब बंदर बच गया, होश में आ गया और देखने व सुनने में सक्षम था, लेकिन रीढ़ की हड्डी को जोड़ा नहीं जा सका, इसलिए बंदर अपने शरीर को हिला नहीं सका। जबकि यह प्रक्रिया तकनीकी रूप से सफल थी, बंदर केवल कुछ दिनों तक ही जीवित रह पाया।